हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल सिमी अफसल, जहाँ से आई होप आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छा हूँ। तो आज हम एक धमाकेदार खतरनाक प्रैंक वीडियो ऐसा है कि आज हम लेंगे रात में खर्राटे। अभी रात के बज गए 12 और मैडम जी खूब आराम से सो रहे हैं। उनका नींद अभी हम हराम करेंगे खर्राटे ले लेके। गाइस फुल वीडियो देखना और वीडियो में पूरा फुल मज़ा एंजॉय करना और फुल मज़ा आने वाला है गाइस। अभी देखिए गाइस वो कैसे सो रही है। गाइस आप देख ही सकते हैं गाइस कि वो कितनी मस्त से सो रही है। अब उनका नींद हराम करने मैं आया हूँ और आप लोग को एंजॉय कराने के लिए। गाइस वीडियो पूरा देखना और वीडियो देख के गाइस लाइक शेयर जरूर करना और चैनल में न्यू आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। चलो फटाफट से स्टार्ट करते हैं हमारा ये प्रैंक। तो चलिए शुरू करते हैं। वाह, क्या कर रहे? क्या है? क्या परेशान करने लगे? हो रहा है ना का चुको आगा इधर कर जाना खर्राटा कौन से सीख लो ना खराब कर रहे फिर कर रहे बाबू सो जाओ दो आराम से परेशान नहीं करो बता रही हूँ तुम्हें काय चिल्ला रहे, सोने दो। खराब कर रहे आधी रात के गुड़िया जग जाएंगे, परेशान नहीं हो। तुम जो कर रहे हो वो भी डरा के उठ जाएगी कैसे कबूतर जा रहे बार बार हम क्या कर रहे हैं, सो जाओ। क्या परेशान कर रहे हैं हमें सुन गए दिन भर तो काम करके परेशान है ऊपर से रात के बिना सोन दो तुम कहाँ परेशान हो, सोने दो। हम काम करके नहीं आया हूँ, सोने दो प्लीज। ताकि तो आराम से सो तुम्हें कौन परेशान कर रहा मुझे क्यों परेशान कर रहा है यार पूरा तो कम्बल ले लो ओढ़ लो हटो बात कर रहा है सोने दे आधी रात के भी
नाटक शुरू होगा। कहाँ है? कहाँ हुआ? काय सोने दे रहा है? हैं? क्या हुआ? काय नहीं सोने दे रहा है? सो जाओ प्लीज। सो जा प्लीज। सोई तो आराम करते थे, कुछ वो कर रहा है क्या? चिल्ला कर चुप रहो। गड्ढा खोद रहे थे बैठ के। कहाँ पता? अरे भाई दिमाग खराब कर रहे हैं। एक तो पता है वो तबीयत सही नहीं है, तो 2 दिन से ऊपर से परेशान करने लगे। वो हम परेशान नहीं करो, हम बता रहे तुम्हें ढंग से। खाओ तो कम मारे बाबा, बताओ ना, खाओ मार तो। रहे। फोन कहाँ ले रहे? सो जा। हल्ला मचा रहे, तब से परेशान हूँ। तुम जो हल्ला मचा रहा आधी रात के, दिमाग खराब कर रहा है। परे परे सो जा। प्लीज सो जा। मोड़ी जगी तो बता रहा है, तुम्हें उठा कर तुम्हें से सुबह ढंग से काम के सोच। उठो उठो उठ के भाग जा, बात करी भाग जा चुपचाप। दिमाग खराब करने लगे थे। ढूंढे रहना कछु। कुछ कहा तुम्हें? मोर कर रहे हैं तो खराब कर रहे हैं बंदा फालतू के। बीमार है। मार रहे हमारा नहीं ना बता कर तुमने हमें बीमार है। सोने दो, काय परेशान बाबू हो? पता है तो रात के ना कर रहा हूं, बगा दे यार कॉलेज में जा पा रहा तो खर्राटे ले छत लगा जाते थे यार। खराब कर रहे आधी रात को सोने दे, पता है कि दूर ना से बुखार चढ़ो। क्या हुआ? बुला दे मुड़ी में मिला के। क्या मार कर रहा है? खराब कर रहा है मेरे को परे परे। सोने दो। मम्मी मार दिया। मच्छर बता दे कि ढंग का मच्छर जैसे घर में। सोना परेशान में, ठंड लग रहा है, सो जा यार। हमें का चुगली लग रही है अंदर बाहर से पर हमें पता नहीं है तुम्हें। सो जा, हम ना सोए। परेशान नहीं करो, सो जा बाबू प्लीज। बता रहे बाबा हमने तेरे पानी डाल के मुंह में क्या किया? मुंह में तो खर्राटे मार रहे खा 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 कर रहे। नींद आ रही, खर्राटे लग जा रहे, जानबूझ के थोड़ी ना मार रहे। ऐसे तो तुम्हारी जिंदगी में बाहर नहीं बैठा हुआ। शुरू से होती तो मैं आदत होती पर बेटी सोवे की। यार ज्यादा मेहनत कर लिया था ना। तुमने तो गड्ढा खोदे ना, गड्ढा खोदे ना उधर जाके ना। ऐसे ऐसे तो कौन जिंदगी में नहीं सोए। मेरे से सुन तो हमेशा आदत रहता सुनने का, आदत नहीं है मेरा ऐसे सुनने का। नींद तक नहीं आ रही है, मैं सर में ज्यादा अलग होने लग गया। बच्चे लगा ना तुम्हें समझ ले, तुमसे वो दिले है कि सुलवाएंगे हम। मैं कुछ नहीं, तुम खुद काव काव जैसे कुत्ता जैसे काव काव कर रहे हैं। गुड़िया नहीं जगेगी। हमारी नींद खराब नहीं हुई। कुत्ता हैगा तो कुत्ते होगे, कुत्ती न हो, कुतिया होगा। हम कुत्ता है और तुम को हो गए नींद खराब करके धर गई पूरी। सो हराम कर दो। जगा दो गुड़िया को, तुम सो जा चुटा। हमने कह दिया उठ और जाए तुम बाहर ने कहा था तुम्हें ढंग से।
एक तो ट्रेन की आवाज, एक तो ऊपर से ट्रेन की आवाज। ट्रेन की आवाज है, तुम्हारी चाउनी आवाज है। बता दी अगर आवाज आ गई उठा के हम बता रहे फेंक दिया तुम्हें। सामने क्रॉसिंग में ट्रेन की आवाज जा रही होगी, हम खर्राटे मारे झूठ बोल रहे, ट्रेन निकल रही। हाँ ट्रेन की आवाज तुम्हारा कान नाक की आवाज समझ में नहीं आ रही हमें। अबे ट्रेन निकली उसकी आवाज से तुम चौंक डर गए। ट्रेन न करी, ट्रेन तो रोज न कर गई, आज निकली का पहली बार। कहा पता तुम कहाँ सोच रहे इंसान के पजामा हो। बता ना पंगा नहीं ना बता, जो हम बता रहे तुम्हें ढंग से। Much later. क्या कर रहा है, क्यों यार ऐसे कर रहा है। बताओ। क्या है, क्यों नाटक कर रहा है, आदमी डरा के मर जाए चाहे। क्या हुआ? क्या हुआ है? क्या हुआ? बोल तुम निकल रोज रोज के दिमाग खराब करने लगे, जब तुम बता दे ढंग से। क्या हुआ? क्या हुआ? सो जाओ ना यार, आधी क्यों रात ऐसे कर रहे खर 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 खर? हम नहीं कर रहे घुर्राटे हैं। मार, हम बताओ ना भूखन निकल जाते सब ठीक है करने लगे जब से। सो जाओ ना चुपचाप यार। हमें सो जाने दो, हम बता रहे हैं, हमें सवेरे उठने हैं, जल्दी काम करने में पूरा। तुम कौन खेती बाड़ी में जाते अच्छा हो? डालने दिमाग खराब ना करो, तो फिर जल्दी उठने दिमाग खराब करने लगे। खाना बनाते ना जल्दी उठ के। तो जान दो खाना भूखा से इंसान खाना की लगी सोन देनी राम नहीं बनाएगा तू सोने दो तो खाना रात में भी खाना। A few inches later. कहाँ है? उठ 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 के जा बहुत दे दे दिमाग खराब करने लगे ऐसे सोने दे रहे। कहाँ हुआ? दे रहे क्या हुआ बता। क्या को रोज में क्या कर रहे हो सोने दो प्लीज। आज रात के 12 बजे क्या बजे उठ क्या रहे हुआ? हो। क्या हुआ? क्या चल रहा है? क्या हुआ? हमने घुट किया, हमने मारा तुम्हें, तुम्हें तो हमें घर मारा है। सो जा। सुबह हो जाती फिर हम देख रहे हैं पूरी आ रहे हम हल्ला नहीं मचाना चाहते हम। बहुत ज्यादा सब ठीक है, हमने घर अब किधर है बाबू हम बता रहे हैं तुम्हें उठा हम भर जाएंगे प्लीज घर से बाबू बाहर। सो जा यार। बाबू सो जा, हम हाथ हो गए अब पास हम कछु नहीं क्या समझाया तो मैं सो वैसे काम नहीं करना। सो जा। सो जा। सो जा सोई तो है क्या कर रहे हो इतने बैठ के। सो जा। सो जा हल्ले मचा रहे फालतू में। उठ रहा कि नहीं जा रहा है तो उठ जाओ मैं कहते उठ जा भाग जाओ तो सब भाग जाओ। क्या है? क्या चिल्ला रहे तुम?
हमने कहा मुझको सारे दीवार मार लेंगे सब में। सो जाओ ना प्लीज। कितनी दवाई खा के हमें आराम नींद आ रही, इंजेक्शन लगवा है। क्या है? क्या है? कल मारपीट कर रहे तुम? भाग जाओ भाग जाओ तुम, भाग जाओ तुम। भाग जाओ, हमने तो हम भाग जाए, बता दो हम कहाँ भाग रहे तुम? तुम दिखा क्या दिखा रहे, क्या नाटक दिखा रहे? उन्हें सोने दो ना। सोने दो ना। तुम काय मार रहे बार बार हमें? प्रैंक कर रहे थे। पता नहीं है वो हमारी तबीयत खराब हैगी। हाँ तो? गोली खाए। हाँ तो? इंजेक्शन लगा तो प्रैंक ना करे। अस्पताल में डले हुए तब भी प्रैंक करना आके मेरे संग में, ठीक है? हाँ ठीक है। सो जाओ तुम, सो जाओ। फालतू में दिमाग खराब नहीं करो, तुम्हें पता है वो तबीयत खराब है, फालतू में बीच में तो भी ना बना मेरा, है ना? यार इंसान हो के क्या हो यार? सोने दो। क्या है सोने दो? मुझे भी सोने दो, हमको कोई वो नहीं करवा रहे यहाँ पे बैठ के। सोने दो, सोने दो। गाइस कैसा लगा आज का हमारा ये प्रैंक वीडियो? गंदा, एकदम भद्दा, एकदम गंदा। आप लोग को वीडियो एकदम ज्यादा गंदा। मजा आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेयर जरूर करना, चैनल में न्यू आए तो सब्सक्राइब जरूर करना, और इसको भी रात भर हम तंग करेंगे। बहुत मारा तुमने। तुम्हारा में मेरा हाथ, तुम्हारा हाथ, कोई इतना वैसे वीडियो बनाता है, तुम सोचो ना। हाँ हम बनाते हैं, तुम पति दिए। अस्पताल में हो गए ना, गुड अस्पताल नाइट, में टेक हो गए ना। केयर, गुड नाइट, गुड नाइट, गुड नाइट। क्या ना डॉक्टर